मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है तो उसको हम कैसे ठीक करें। अगर आपके भी पास इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है तो कैसे ठीक कर सकते हो, चलिए बताता हूँ। लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों हम काफ़ी मेहनत से वीडियो बना रहे हैं, तो प्लीज़ यार हमारी वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना। वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, इसको दबा के वीडियो को लाइक कर देना है। कमेंट बॉक्स में थैंक यू या फिर हार्ट का इमोजी सेंड करना है। प्लीज़ यार इतना काम जरूर करना। और हाँ, हमारा यूट्यूब चैनल काफ़ी छोटा है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना। इसके बाद घंटे आएगी, इसको दबा के ऑल पर क्लिक करना। इतना काम जरूर करना है दोस्तों। तो मोबाइल में अगर आवाज़ नहीं आ रहा है तो उसको ठीक करने के लिए आप अपने मोबाइल में सेटिंग ऐप ओपन करना। सेटिंग ऐप ओपन करने के बाद इसमें थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो साउंड नाम देखने को मिलेगा। अब आपको साउंड वाले ऑप्शन को ओपन करना। साउंड वाले ऑप्शन को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन होता है डो नॉट डिस्टर्ब। देखो हमारे पास है बंद है। अगर आपके पास मान लीजिए डो नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन चालू है तो इसकी वजह से भी आवाज़ नहीं आता। तो सबसे पहले तो आपको डो नॉट डिस्टर्ब वाला ऑप्शन को देखना है और इसको बंद कर देना है अगर ये चालू है तो, ठीक है। इसके बाद बैक आएंगे। अब बैक आने के बाद यहाँ पे आपको 4 ऑप्शन देखने को मिलेंगे, तो आपको ये चारों ऑप्शन फुल करना है। मान लीजिए इसमें से कोई एक ऑप्शन बंद है तो देख लेना, चारों ऑप्शन आपको यहाँ पे फुल करना है, ठीक है। चारों ऑप्शन फुल करने के बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे रिंगटोन का ऑप्शन मिलेगा। इसके ठीक नीचे मोर साउंड का ऑप्शन मिलेगा। मोर साउंड पर क्लिक करना है और ये 4 जो ऑप्शन दिख रहे हैं इनको भी चालू कर लेना है, ठीक है। इनको चालू करने से क्या होगा, अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहे हैं तो वो आवाज़ आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। ऐसे कुछ बेसिक सेटिंग होते हैं जिनको आपको यहाँ पे चालू करना है, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों आप अपने मोबाइल का प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। और हाँ, यहाँ से बैक आने के बाद अपना मोबाइल बंद करके चालू कर लेना ताकि सारा प्रोसेस ठीक से वर्क हो जाए, ठीक है। वीडियो को लाइक करके जाना।